हेलो एवरीवन। आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ फ्रेंड्स कि इंस्टाग्राम स्टोरी में साउंड की वॉइस सुनाई आपको नहीं दे रही है। जैसे ही आप इंस्टाग्राम पर क्लिक कर रहे हैं और यहाँ पर किसी भी स्टोरी पर आप जाते हैं, फ्रेंड्स स्टोरी को सीन कर रहे हैं आप, तो अगर आपको यहाँ पर साउंड सुनाई नहीं दे रहा है स्टोरी का, तो आज आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करेंगे, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, इस प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए आपको क्या करना होगा, फर्स्ट में आपको अपने मोबाइल के अंदर प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है एंड अब आपको यहाँ पर सर्च बार में इंस्टाग्राम सर्च करना होगा। अब जैसे ही देख सकते हैं यहाँ पर इंस्टाग्राम आप सर्च करेंगे, यहाँ पर अपडेट का ऑप्शन आ रहा है। अपडेट पे आपको क्लिक करना है और इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को आपको कम्प्लीटली अपडेट कर देना होगा। जैसे ही फ्रेंड्स यहाँ से इसे आप अपडेट करेंगे, तो अपडेट करने के बाद अब आपको क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ से बैक आना है और बैक आने के बाद है फ्रेंड्स, अब आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन करना होगा। जैसे ही आप मोबाइल के सेटिंग्स ओपन करेंगे, अब आपको यहाँ पर कुछ इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। यहाँ से आपको एक ऑप्शन मिलता है ऐप्स का। ये अलग अलग डिवाइस में अलग अलग नेम से हो सकता है, जैसे कि ऐप्स, एप्लीकेशन, ऐप मैनेजर, ऐप मैनेजमेंट। तो इस पे आपको क्लिक करना होगा एंड अब आपको यहाँ से सी ऑल ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करना है। अब देख पाएंगे आपके मोबाइल की और एप्लीकेशन है वो यहाँ पर आपको शो हो जाएगी। तो इसी के अंदर आपको इंस्टाग्राम एप्लीकेशन मिलेगी, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इंस्टाग्राम एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे, अब आपके सामने न्यू इंटरफेस शो हो जाएगा एंड अब आपको यहाँ से स्टोरेज एंड कैच पे क्लिक करना है और यहाँ से क्लियर कैच कर देना होगा। क्लियर कैच करने के बाद यहाँ से बैक आना है एंड बैक आने के बाद यहाँ पर आपको परमिशंस पे क्लिक करना है और यहाँ पर फ्रेंड्स ऑल परमिशंस को आपको अलाउ कर देना है, ऑन कर देना है फ्रेंड्स। ऑल परमिशंस को ऑन करने के बाद यहाँ से अब आपको बैक आना होगा। बैक आने के बाद है फ्रेंड्स, आपको नोटिफिकेशन बार ओपन करना है। यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख पाएंगे आपको डीएनडी मोड शो होगा, यानी कि डू नॉट डिस्टर्ब मोड। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर अगर ये मोड ऑन होता है तो इसलिए भी आपको आपके मोबाइल में कोई भी साउंड सुनाई नहीं देता है। सो फ्रेंड्स, अगर गलती से कई बार ये मोड ऑन हो जाता है कुछ इस स्टेप से, तो इसे आपको चेक कर लेना है। अगर ये ऑन है तो इसे ऑफ कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स, अब आप जैसे ही अपने मोबाइल के अंदर इंस्टाग्राम एप्लीकेशन ओपन करेंगे एंड स्टोरी को शो करेंगे, तो वहां पर आपको साउंड प्रॉब्लम शो हो रही थी, वो प्रॉब्लम 101% फिक्स हो जाएगी और आपको साउंड इजीली सुनाई देने लग जाएगा। सो आई होप वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग इन दिस वीडियो।